While writing the translation of these dialogues, we have to write Karna and Shakra by giving them respect. While writing Karna, we have to write King Karna, Shakra, Lord Indra, or Lord Shakra. Is that clear, Kauram? Okay, ma'am. No, please. King Karna, O Lord, here I salute you. I am very pleased. Lord Shakra, now to himself, what should I say? If I say live long, then he will live long. And if I don't say, then he will consider me ignorant and arrogant. Okay, let it be. I shall say loudly, O Karna, may your fame remain like the sun, moon, ocean and the Himalayas. Forum. Now, yahan pe aapne tasmat ubhayam parirutya kim vadayam. So by avoiding both this situation, what should I say? यहाँ पे मीनिंग खत्म हो गया है. आगे वो जो अपने कहा है लेट इट बी, वो यहाँ पे नहीं दिया है. सो जहां तक संस्कृत सेंटेंस दिया है वही तक आपको आंसर सरल अर्थम लिखना है एग्जाम में. आपने एक भी सेंटेंस आगे का लिखा तो इट मीन्स टाटा बाय टू वन मार्क. ओके मैम, थैंक यू. सो प्लीज, हाँ यस, वेरी गुड. प्लीज टेक केयर ऑफ इट. हाँ, सब लोग को ध्यान में रखना है. हाँ यस प्लीज. तो यहाँ पे सबको ध्यान में रखना है, जहां तक जितना पूछा गया है उतना ही मीनिंग हमें लिखना है. सरल तो ज्यादा लिखेंगे तो ज्यादा मार्क्स, ऐसा नहीं है कम मार्क्स हो जाएंगे. ओके, सो प्लीज बी केयरफुल. दूसरी बात, जहाँ पे भी कर्ण एंड शक्र ऐसे प्रॉपर नाम आ रहे हैं, सो प्रॉपर नाम शुड बी रिटन इन देवनागरी स्क्रिप्ट, नॉट इन इंग्लिश. वो आपको एक ध्यान रखना है. नेक्स्ट वन, यस अदिति. Oh, Randrike, you are welcome. Who is saying this? Tell me the name of speaker. Vasanta Sena. Oh, Radhanike. Radhanika. You are welcome. Whose son is this? His body is devoid of ornaments, yet this moon-faced one delights my heart. Radhanika, this is indeed noble Tarudatta's son named Rohasena. Vasanta Sena, spreading her arms, come my son, he has taken up his father's look, then why is he crying? Okay, now students, while writing this saral artha, we have to write only the saral arth of any one paragraph, not both. Jahan pe bhi bade bade answers hai, jahan pe saral artha hai, madhyam bhasha hai, write only one answer. Matlab yahan pe two dvetah ekah likha hai unhone na, any one. So anyone ही लिखना है, नीचे भी माध्यम भाषा में anyone ही लिखना है. ओके, ये ध्यान में रखिए. दोनों लिखने की जरूरत नहीं है, उतना समय बचेगा तो वो समय that time you can use for the another question. Yes, next one, Shubham from Andheri West. Dinika, this is indeed Lord Charudattan Rohasena. एक मिनट है शुभम, Where are you? आपका ध्यान नहीं है, पूरा पैराग्राफ हो गया है वो. आपको नेक्स्ट सवाल पढ़ना है. रीड द नेक्स्ट क्वेश्चन. नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, होनी. अरे क्वेश्चन नहीं, सिर्फ आपको क्वेश्चन पढ़ना है. आई विल एक्सप्लेन. यू जस्ट रीड द क्वेश्चन. प्रश्न दोन ई. माध्यम भाषे उत्तरं लिखत धरित्र्या. That means what? Madhyam Bhasha Uttaram Likhan. Is English mein translate karne ka. Translate ki English mein answer likhne ka. English mein answer likhne ka, sorry. Haan, read the first question. Dharitryaha upadesham manasi nidaya prutuvanya kim kim akarot. From which lesson? This question. Misko prutuvanya ke lesson mein. Lesson number what? First second. लेसन नंबर वन, आद्य कृषक ऋतुवैन. यहाँ पे नाउ द प्लीज रेफर मास्टर की फॉर दिस माध्यम भाषा या उत्तर था. इन मास्टर की वी हैव गिवन ऑल दीज एक्सरसाइज बेस्ड आंसर्स, क्वेश्चन आंसर्स, एंड
when writing this madhyam bhasha ya uttaram likhta we have to follow certain rules three rules are there first rule we have to write the answer in three paragraph second rule first paragraph should be prastavana second paragraph will be the answer main answer third paragraph will be the conclusion third instruction third rule your answer should be 3-4 page of your answer sheet and one should you should write this answer on new page न्यू पेज पे लिखना है 3-4 पेज आना चाहिए 3 पैराग्राफ दिखना चाहिए और पूरा आंसर क्वेश्चन से रिलेटेड होना चाहिए वो रिसर्चल हो गया है अभी वो किशोर भेजेगा ओके सो दोनों फर्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम फर्स्ट लेसन सेकंड क्वेश्चन इज फ्रॉम फोर्थ लेसन अमूल्यम का फाइल और दोनों भिजवाओ प्लीज रिफर मास्टर जी रिकंसाइल भी कर लिया है 3 लाख का कुछ डिफरेंस है और सुनना इसका भी मेरा एड्रेसेस डाल के हो गया कंप्लीट नेक्स्ट वन यश यार ये द नेक्स्ट वन हां सुनना उसमें अभी जो इंटरेस्ट वाला तो बोला था उसमें हम लोगों ने क्या किया था वो हम लोगों ने बुक किया था इंटरेस्ट में कोई याद आ रहा है हमें एक्चुअली क्या हेलो यस प्रियंका व्हाट डाउट यू हैव ओके ओके एक मिनट है प्रियंका कुछ डाउट है वो डाउट हम क्लियर करके आगे जाएंगे तब तक आप प्रियंका प्लीज रेज योर हैंड यस प्रियंका प्लीज आस्क योर डाउट Miss, in translation, you told that Vasant Sena and that for it was given Randhrika and Vasant Sena. You have to write in English or Sanskrit? Sanskrit. Proper noun should be written in Sanskrit. Okay, Miss. Thank you, Miss. Welcome. Yes, Shreya. Now, please read the next question. Hello. Yes, Shreya. Yes, miss. Question 3-1. Is that one only, right? No, yes, that one. Yes. Padyamsha Patitva Nirdishta Kruti Kuruta. Purna Vakena Uttaram Likhata. Chatakaha Kavehe Upadisham Katham Shrunuyat. Matlab Chatako Kavika Upadesh Kaise Sunna Hai? Kavika Avadhana Manasa. Very good. We have doubt kave chatakah kaveh upadesham savadhana manasa shrunuyat yes next one padyamshat visheshanam chitva likhat dinam vachah very good bahavah ambodhah Yes, very nice. Now, Ranveer, next one. Yes, teacher. Next question. So that no Uttar Padam likhata. No tad drushaha. No drushaha. No, wrong. Sandhi hai. Na ko alag karne ke baad kya answer aana chahiye? Tad drushaha. क्यों डाउट क्यों है ऐसा पूछिए बताइए बराबर कॉन्फिडेंटली बोलिए एतादृशः न प्लस एतादृशः इसका नेक्स्ट वन है तो न प्लस एतादृशः नेक्स्ट वन नेक्स्ट पे आप ही बोलिए कुर्याद कुर्याद द्रासबरोहणम कुर्याद प्लस सबरोहणम ए द्र में संधि है द्र विल बिकम त प्लस रा अभी बताइए कुरियात प्लस रासवरोहणम हाँ रासवरोहणम द्रा में संधि है ना द्रा विल बिकम त प्लस रा यस वेरी गुड एवरीवन वेरी गुड अखिला
दे प्रणव श्रेया नेक्स्ट वन नेक्स्ट वन यस दे प्रणव नेक्स्ट वन हेलो मिस प्लीज मिस मुझे शो दैट पैसेज पैसेज नो मिस नॉट दैट पोयम सी थ्री श्लोक वी हैव वन फर्स्ट इज विद्या नाम दैट इज फ्रॉम सुक्ति सुधा देन रेरे चातक दैट इज फ्रॉम काव्यशास्त्र चित्रकाव्यम एंड घटम बिंद्यात पटम चिंद्यात दैट इज ऑल्सो फ्रॉम सुक्ति सुधा ओके मिस जाल रेखा चित्रण विद्या विद्या पूज्यते परम दैवतम डैश धनम विद्या नाम देखो डैश पूज्यते डैश बंधुजनः परम डैश धनम डैश अभी सी द श्लोक बोलिए वेर वी हैव पूज्यते वर्ड पूज्यते राजसु वेरी गुड धनम धनम विद्या विहीना न सी द वर्ड धनम पशु पशु अरे नहीं धनम वर्ड पहले चरण में देखिए which kind of dhanam it is हाँ प्रच्छन्न गुप्तम हाँ बंधु जनः when when विद्या is बंधु जनः विदेश गमने very good और एक आंसर तो आपने पहले ही बता दिया है परम दैवतम so now वापस एक बार चलो विद्या डैश पूज्यते राजसु डैश बंधु जनः विदेश गमने विदेश विदेश गमने बाद परम परम दैवतम परम दैवतम प्रच्छन्न गुप्तम धनम धनम श्लोक पाठ नहीं किया आपने देवरणम नहीं मिस आता है विद्या नाम नलसि रूप वेदकम रचना गुतम दना विद्या भोकरि सुग्रीव विद्या गुरु नाम गुरु विद्या मंदिर जन विदेश मुनि विद्या परम देवतम आता है ओके राइट थैंक यू नेक्स्ट हां वेलकम यस मिस व्हाट्स योर नेम नूपुर नूपुर ओके नूपुर बोलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िए मध्यम भाषया उत्तरम लिखत क्रिया सिद्धि सत्वे भवति महताम नोपकरणे इति सुक्तिम सूर्यस्य उदाहरणेन स्पष्टी कुरुत द क्वेश्चन इज टेकन फ्रॉम द पोयम सुक्ति सुधा यस इन दिस श्लोक द How a successful man gains his success is shown with the help of sun. With the help of the example of sun. With the help of the example of sun. Hmm. It is said that the charioteer of the sun is lame. He has his chariot has one wheel. It has seven horses and they all are controlled by a single snake. And also his path is not that good. Then also sun every day comes and goes. This indirectly tells us that the success of a human being is depend on how he works, not on the equipment other instruments. That he has. Yes, not on the other situations. Very nice, very nice. So. Conclusion. Yes, I always get confused in the conclusion. Will you? Why? देखो ना आपने क्या सीखा इस श्लोक से?
So through this shlok, the poet wants to convey that don't give excuses. Live beyond your excuses. Am I right? देखो ना सूर्य भी तो एक्सक्यूजेस दे सकता है ना, चलो नहीं बाबा मैं आज नहीं आऊंगा, मेरे पास एक ही बिल है, हाँ मेरा जो शरीर है वो भी हैंडीकैप है, लेम है, हाँ जो मार्ग है वो भी निरालंब है, मतलब इनविजिबल है, हाँ दिखाई नहीं देता है, और मेरे पास जो रथ उड़ने वाले खींचने वाले जो सप्त अश्व है, हाँ सेवन हॉर्सेस है, वो भी अलग अलग दिशा में भाग सकते हैं, और उसको कंट्रोल में रखने के लिए जो ब्रिडल है, दैट ब्रिडल इज आल्सो मेड बाय अ स्नेक, सो कैसे आऊं मैं नहीं आऊंगा आज, ऐसे बोल सकते ना, लेकिन सन लिव्स बियॉन्ड इट्स एक्सक्यूजेस, सो हमें भी वैसे ही जीना है, अपनी अपना जीवन बिताना है, सो ये हमें सीखने मिलता है, दैट इज अ कंक्लूजन, पोएम का कंक्लूजन लिखना तो बहुत ईजी है, हाँ हमें उस श्लोक से क्या सीखने मिल रहा है वो हमें लिखना है. Is that clear? Okay. Next one. Good. Yes, Shreya, please. Hello. Yes, Shreya. Yes, Miss, I have to read the answer. No, read the question. रामाभिषेके इति श्लोकस्य स्पष्टीकरणं लिखत. Explain the meaning which has been told in the verse रामाभिषेके. That works. Then, Miss, in this shlok, the last line is given, like the thum-thum, that line is given, and the poet's real challenge is to create a meaningful shlok of the remaining three lines. The poet wisely composes it as, then, at a time of Ram's coronation, a certain young lady having a gold pot in her hand went to bring water. On her way back, the golden pot fell from her hand, and the sound generated by it when it went down the stairs was like thum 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 thum, that sound. And he wisely completes the samasya purushi. But Shreya, you missed the prastavana part. At the beginning, this shlok is from Chitrakavya. Hello. Yes. Yes. Then, it is an example of samasya purti. Generally, in samasya purti, the last or the any one line of the shloka is given, and a poet's challenge is to create the remaining lines of it. That we have to write at the first, na? Yes. In the beginning. Okay. Good. Yes. Very nice. Thank you. Yes. Next one, yes, Priyanka. Miss, actually, I have a doubt. बोलो ना, मुझे समझा आपको doubt है. Miss, ये answer देने के लिए आप hand raise नहीं करते हो. Miss, doubt ऐसा है कि मतलब in test, in our master key it is written that Chitra Kavyam is an image poetry. मतलब ऐसा introduction में, तो मुझे इसका मतलब क्या है? Image poetry होती है, मतलब वहाँ पे ना श्लोक के साथ इमेज भी दी जाती है. और श्लोक में जो मीनिंग एग्जैक्ट मीनिंग जो है वो इमेज देख के हमें समझ में आता है. दैट इज द टाइप ऑफ इमेज पोएट्री. अच्छा. चित्र काव्य, काव्य अलोंग विद चित्र, पोएट्री अलोंग विद इमेज इज नोन एज इमेज पोएट्री. इज दैट क्लियर? थैंक यू. यस, थैंक यू मिस. वेलकम. यस रणवीर, नेक्स्ट वन. रणवीर गायब. Riddhi, yes, Riddhi, read the next one. Padde Shuddhi Purne Cha Likhat. Miss, can I say second, third and fourth? Why? Mujhe first wala nahi aata hai. Okay. That's hard. Okay. Kha yada kinchit nyuham dvipa eva madanda samabhavam tada sarvajnyo smitya bhavada liptam mama manaha यदा किंचित किंचित पूरा जन सकाशा वगतम तदा सर्वज्ञ भवदलिप्तम यपगत तदा सर्वज्ञ मित्य
व्यपगतः सदा सर्वत्र स्मृत्य न लास्ट चरण रॉन्ग बोला आपने रिद्धि वापस सदा मूर्खो स्मित्य तदा मूर्खो स्मृति ज्वर इव मदमे व्यपगतः तावत् भयात् भेतव्यं यावत् भयम् अनागतम् आगतं तु भयं वीक्ष्य नर कुर्यात् यथोचितम् अल्पानां वस्तूनां सहति कार्यसाधिका तृणैर्गुणतमापन्नैर्मत्तदन्तिनः उन्होंने श्लोक तो पढ़े आपने आपके बायाट भी हुए रहेंगे अभी यस प्रियंका डू यू हैव एनी डाउट यस मिस हां प्लीज मिस आपको कैसे पता चला लेकिन मैंने लिखा भी नहीं था नहीं बोलिए पूछो ना मिस ये जो अभी जो पेपर है ना मतलब उसमें जो पहला वाला ना भिक्षु वाला तो एग्जाम में तो मतलब दो लाइन का और चार लाइन का ही आएगा तो फिर ये करने का जरूरत है क्या मतलब ये करने का देखो ना पहला और दूसरा है ना उसमें और है देखो क और ख नहीं दोनों में से ये मतलब इसका पॉसिबिलिटीज है एग्जाम में आने का क्योंकि ये तो बहुत बड़ा है ना मतलब पॉसिबिलिटी से तो कुछ भी कोई भी आ सकता है ना प्रियंका ऐसे कुछ नहीं है कि नहीं आ सकता लेकिन अगर आपको वही एक श्लोक डिफिकल्ट लग रहा है देन वो आप मत कीजिए बाकी सारे श्लोक अच्छी तरह कीजिए क्योंकि वो ऑप्शन में आने वाले ना देखो अभी भिक्षु ऑप्शन में उसके साथ ऑप्शन में है यदा किंचित सबको यदा किंचित अच्छी तरह आना चाहिए कोई भी फोर लाइन वाला कोई भी एक श्लोक आप स्किप कर सकते हो टू लाइन वाला भी वैसे ही ओके थैंक यू वेलकम नाउ द रूल फॉर पद्ये शुद्धे पूर्णे च लिखता व्हाइल राइटिंग पद्ये मतलब व्हाइल राइटिंग श्लोका बहुत ही नीट अच्छी तरह विदाउट एनी स्पेलिंग एरर विदाउट एनी स्पेलिंग मिस्टेक विदाउट एनी मिसिंग द पार्ट दैट इज उकार इकार सब जो वेलांटी मात्रा रहती है वो अच्छी तरह लिखनी है विजिबल होनी चाहिए अच्छी तरह विजिबल होनी चाहिए मेरा एक खास मतलब पर्सनल ऐसा ओपिनियन है कि कोई भी चरण लिखते समय एक चरण लिखने के बाद एक लाइन छोड़ दीजिए देन राइट द सेकेंड चरण ऑन न्यू लाइन मतलब चरण श्लोक लाइन छोड़नी है फिर वापस श्लोक लाइन बीच में एक एक लाइन छोड़ के लिखिए ताकि आपकी जो मात्रा है वेलांटी उकार इकार ये जो है वो अच्छी तरह दिखेंगे नहीं तो बहुत बार ऐसे होता है कि आपका हैंडराइटिंग बड़ा होता है देन व्हाइल राइटिंग द श्लोक चरण वो मात्रा वेलांटी एक दूसरे में मिक्स हो जाते हैं और फिर पढ़ने वाले को समझ में नहीं आता सो टू अवॉइड दैट कंफ्यूजन राइट इट बस स्किपिंग वन लाइन ऐसे एक लाइन छोड़ के वन बाय वन डन इज दैट क्लियर डोंट अंडरलाइन द श्लोका अंडरलाइन करने से मार्क्स नहीं बढ़ेगा आपको बराबर स्पेलिंग लिखने पर मार्क्स मिलेगा Yes, Vaishnavi, next one. Anvayam Purayat Karshakaha Shetram Asadhyo Yadrusham Bijam Vapate Tadrusham Phalam Labhate Tathaiva Manushyaha Sukrute Va Api Tadrusham Va Tadrusham Phalam Labhate Sukrute Va Dushkrute Yes, Miss. सुकृतेवा दुष्कृतेवा तादृशं फलं लभते वेरी नाइस यस नेक्स्ट वन देवप्रणव यस देवप्रणव यस मिस मिस वेट सरल अर्थम लिखद अरे आप षड्ज मूलाः यथा सर्वे संगीत लाइक म्यूजिक नोट्स हैव डिफरेंट ऑक्टावेस मानव ह्यूमैनिटी
miss, I have to, I forgot, miss, can I say second one? Do you have now any source, master key or notebook? जहाँ पे आपने इसके answers लिखे हैं? Miss, master key. Please open and read the Saral Arth of the same, first one. But before that, tell me one intro line. You have to write one intro line before your Saral Arth. You have to write this Saral Artha Likhata question in two paragraph. Miss, what in master key they haven't given? Are, matlab itna hi likhna hai ki this shloka is taken from the poem Manavta Dharma, where poet wants to convey the importance of humanity. Bas. Okay, miss. Fir second paragraph. Second paragraph mein uska Saral Artha likhna. Okay, miss. हाँ, बोलिए अभी. Can I say first one? Yes, please. Just as all rivers enter the ocean, likewise all Dev Pranav. See the shloka. Is this first shloka? No, miss. Just as all different musical notes have a base of shadaj, likewise all dharmas restore to humanity. Very nice. Yes, Shivam, next one. Second one. This question is taken from Bachan. Not this question, this shlok. This shlok is taken from Bachan Prasansha. And the poet conveys here the importance of reading. Very nice. That reading is beneficial, which enhances a person's character, treasure in the form of knowledge, good virtues, comprehension, and enthusiasm towards learning. Very nice. Sir Ali, next one. Yes. This shloka is being taken from Vachan Prashamsa, where the poet wants to convey that everyone should resort to reading. A student should not waste time in wandering aimlessly, playing harmful games, troubling, bothering others, and by abusive talk. In fact, a student should always resort to reading. Very nice. Next one. Yes, Ranveer. Unmute. Yes, teacher. Chaturtha Vibhagah. Teacher, that means Dhatu. Prashna 4 A. Yes, please read Prashna 4 A. Dhatu naam avyayane cha upyogam krutva vakya nirmanam kurita. First one. V plus Rama. Teacher, can I read it? Tell me the answer of V plus Rama. Sajjanaha satkaryat na viramanti. Very good. Next one. I also tell next one. Means I want to tell next one. Ek minute. Dekhte kitne jan answer dene ke liye ready hai. Can I tell? Yes, please. Sainikah Shatrubhya Desham Rakshanti. Next one, go. Vrukshat Phalam Patati. Pehle wo word boliye, Ranveer. Pata. Vrukshat Phalam Patati. Next. Ek minute, bas. Isha from Palghar. Jalam vina jivanam ashakyam. Only jalam vina? Vina? Jalam, jalen, jalat. Vina jivanam ashakyam. Next. Margam ubhayataha rukshaha vartante and kalam vivadena. Now the rule is, we have to write the word
then vibhakti in the bracket, and on the next line we have to write the sentence. For example, V plus Ram, ek papa, dash, panchami vibhakti. And on next line, sajjanaha satkaryat na viramanti. So, हमें दो लाइन में दो सेंटेंस दो लाइन में आंसर लिखना है. पहले लाइन में वो वर्ड दिया है, जो वर्ड दिया जाएगा वो लिखना है, उसके आगे विभक्ति और नेक्स्ट लाइन में उसका वाक्य. तो ये फॉर्मेट में हमें इसका आंसर लिखना है, तो ही हमें मतलब अच्छा इम्प्रेशन होगा. इट इज फॉर द इम्प्रेशन. यस प्रियंका, मिस अगर विभक्ति याद नहीं आया तो फिर रॉन्ग मतलब रॉन्ग लिखा. हाँ, तो मत लिखिए, चलेगा. रॉन्ग अगर याद नहीं आया तो रॉन्ग मत लिखिए, लेकिन लिखेंगे तो अच्छा है. इफ यू आर 80 out of 80 स्टूडेंट, मतलब अगर आपका मतलब अगर नहीं मतलब नहीं लिखा तो मार्क्स नहीं कट करेंगे ना, ऐसा कुछ नहीं कट करेंगे. वही मैं आगे बता रही हूँ, अगर आपका पेपर 80 out of 80 है, मॉडरेटर के पास जाएगा तो ये सारी बातें देखी जाएगी. अच्छा, तो फिर उधर कट करेंगे. उधर कट करेंगे ना, 99 और देखो ना, 80 में से 80 मिला है, दो जन को मिला, एक ने विभक्ति लिखी है, दूसरे ने नहीं लिखी, किसको देंगे 80 और 80? विभक्ति वाले. हाँ एग्जैक्टली, वैसे ही होता है ना, तो इसीलिए तो 79 वाले बहुत जन रहते हैं, इसी सारी चीजों की वजह से 79 पे अटकती है, समझे? इसलिए मैं जहाँ जहाँ पे भी पॉसिबल है कि मॉडरेटर क्या देखेंगे वो वहां पे एक्सप्लेन कर दी. मिस बट अगर हमने विभक्ति रॉन्ग लिखा तो मॉडरेटर के पास जाने से पहले ही कट हो जाएगा. कट हो जाएंगे, ये ऑब्वियसली कट हो जाएंगे, इसीलिए तो हमें विभक्ति के साथ पढ़ना है. यस ओके, थैंक यू. यस सराली, नेक्स्ट वन. सराली नेक्स्ट वन. यस मिस, नेक्स्ट वन. संस्कृत अनुवाद में. यस, ग्रंथ एक एक सेंटेंस ही बोलना है आपको, फर्स्ट सेंटेंस बोल के फिर म्यूट करना है. बुक सारार गुरुस, बुक्स, टेल मी द वर्ड फॉर बुक्स. पुस्तक. हाँ, लेकिन उन्होंने ऑलरेडी देखो मराठी में ना बहुत सारे वर्ड्स दिए जाते हैं, so we can use those words as it is. ग्रंथ दिया है, so we can use ग्रंथाः, books, बहुत सारे books है ना इसके लिए, ग्रंथाः, ग्रंथाः. मम गुरु, not मम, our. yes नहीं आ रहा है आपको? नहीं, कोई बात नहीं, जिनको ये आंसर्स आ रहे हैं वही हैंड रेस करेंगे, बाकी सब हैंड लो. यस वैष्णवी, यस वैष्णवी. यस मिस, ग्रंथाः अस्माकं गुरवः सन्ति. सन्ति, ग्रंथाः अस्माकं गुरवः सन्ति. ग्रंथ सॉरी बुक्स ग्रंथ आर संति अवर अस्माकम गुरुस गुरवः. सो ग्रंथ अस्माकम गुरवः संति. यस फोरम, नेक्स्ट वन. मिस आई हैड डाउट. पूछिए मिस. फॉर वी हैव टू मेक द सेंटेंस द अबव क्वेश्चन, फॉर दैट इन रोबोमेट इट इज गिवन ओनली धातु विल कम इन एग्जाम. No, now decision is changed. Okay, ma'am. And miss, for alum, if we write alum toyam, that time there should be a dot. Alum toyam? Yes, ma'am. Uh-huh. That time, upon love, we have to put a dot or we have to write halam toyam. Yesterday, I have told you, na? This yes, answer. Ma'am, you told me. I wrote a dot in my exam. I got wrong. What is the next word? Toyam. So dot लिखा तुम wrong दिया? हाँ. Because toyam is wrong. Alam vivadena. Alam khadanena. Alam के बाद जो word आप लिखोगे वो तृतीया में आना चाहिए. आपने toyam लिखा. So toyam is in प्रथमा.
So that's why that answer is wrong. Achha, okay, thank you. Welcome. Yes, Devansh, read the next one. My father is a professor of Sanskrit. मम पिता संस्कृतस्य शिक्षकः अस्ति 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 क्या हो गए अस्ति अस्ति हाँ very good next one Yash next Yash yes Akhilesh बोलिए ज्यादा हंसी आ रही है अभी आप next बोलिए Again, Devansh. Yes, Devansh, please. पता नहीं राइट है क्या पर ट्राई करता हूँ. सर्वे जनाः गृहे एव मैं ही बताऊ अभी नहीं पता राहिले के लिए वर्ड मतलब स्टेट के लिए है अतिष्ठन सर्वे जनाः रोग भयेन गृहे एव अतिष्ठन ओके नेक्स्ट वन यस अखिलेश अनम्यूट क्या हो रहा है यहाँ पे अखिलेश आप खेल रहे हो कि पेपर सॉल्व कर रहे हो You are using hand and again low hand. Why are you doing so? Remove करना है मुझे आपको. Yes, next one. A farmer goes to the field taking a tiffin box. Farmer, कृषक goes, गच्छति to the field, क्षेत्रम taking, गृहीत्वा Tiffin box, patheya patram. Rearrange the words and frame the sentence. Chalo, maine word to word bataya. Who will frame the sentence? Satvaram. Yes, Aditi. Rushi balah, patheya patram. Ruhitva. Ruhitva chetram gacchati. Very good. Next one. Sweater is very useful in winter season. Sweater, svedakah, is, asti, very, ativa, useful, mahatvapurnam, in winter season, in shishira rutau. Shishira rutau. Yes, Aryan. Miss, svedakah, shishira rutau, ativa, Miss, what was the useful? Mahatvapurnaha. Svedakaha shishirarutav ativa mahatvapurnaha asti. Mahatvapurnaha or you can say useful ke liye upakarakaha hitavaha. Many words we have for useful. Next. Yes. Shreya. Yes, Shreya. Hello. Yes, Miss. Arnavah Giriyarohanam Ativa Rochate. Shreya, ye mistake aapse nahi honi chahiye. Rochate aaya. Miss Chaturthi. Haan, bhai. Boli na. Miss, what will be the Arnavah? Subject should be in Chaturthi for Rochate. Miss Arnavah will be in Chaturthi. Haan. Okay. अर्णवायो गिर्यारोहणम अतीव रोचते हां नाउ इट्स करेक्ट अर्णवायो वेरी गुड नेक्स्ट वन नाउ स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन इज पंच तथा सप्त वाक्यात्मकम निबंधम लिखत नाउ व्हाइल राइटिंग निबंध द सेम रूल्स वी हैव सेम एज अ माध्यम भाषा उत्तरत वी हैव टू राइट द निबंध ऑन न्यू पेज फर्स्ट रूल न्यू पेज पे लिखना है वी हैव टू राइट द निबंध इन 3-4 पैराग्राफ
यहाँ पे 5 to 7 सेंटेंस बोला है बट वी हैव टू राइट 8 to 9 सेंटेंसेस 8 to 10 सेंटेंसेस देन 3 पैराग्राफ वी हैव टू यूज सम गुड श्लोका रिलेटेड टू दैट टॉपिक ना इना निबंध एट द बिगिनिंग और एट द एंड सो और 3-4 पेज एटलीस्ट 3-4 पेज होना चाहिए अपना निबंध यहाँ पे मम प्रिय उत्सव मम प्रिय नेता मम प्रिय खग खग की जगह पे विहग दिया है बट खग निबंध में 7 में से 2 निबंध तो उसकी वोमिटेड है मम प्रिय पुस्तकम एंड भारतीय प्रसिद्ध स्थलम ये 2 निबंध स्किप किए मतलब वोमिटेड है बाकी जो बचे 5 है उसमें से ही आपको 3 आने वाले हैं सो डू एनी 3 निबंध प्रॉपरली यू विल गेट फुल 5 मार्क्स आप में से कोई निबंध पढ़ के बताना चाहते हैं बहुत जन ने हैंड रेज किए यस श्रेया निबंध पढ़ के बताओ मिस व्हिच वन शुड आई से एनी वन मिस आई विल से मम प्रिय विहग ओके फाइन Miss, first the shloka will come, right? Hmm. Yes. Nrutyati vrishto keka krutva harati manasam chitra kalapah vadata vadatare koyam pakshi ayam asti mayuraha mayuraha. Bharatasya rashtrakagaha mayuraha asti, mayuraha sarva khageshu sundaraha asti, etasya keka prasiddha akashe megaha garjanti. Tada eshaha mayuraha anandati nrutyati cha tasya nrutyaha ativa manoharam. नर्तन समये तस्य कलापः विस्तृतः भवति एतस्य पिच्छे विविधाः वर्णाः एतस्य पिच्छे नीलवर्णस्य अधिक्यं नीलः हरितः पीलः च अपि वर्णाः तस्य पिच्छे सन्ति एते वर्णाः आकर्षकाः अतः मयूरः सर्वेषां चित्तानि आकर्षति एषः मयूरखगायः अतीव रोचे दो मिस्टेक है कैन आई टेल यू नृत्यः न अस्ति नृत्यं शब्दः न्यूटर अस्ति ओके मिस नृत्यम मनोहरम एतस्य नृत्यम मनोहरम यस मिस और लास्ट सेंटेंस आपने कहा जो वापस कही आप यस मिस एषः मयूर खगाय अहम अतीव रोचे अहम न रोचे अहम स्पृहयामि चलेगा मिस आई हैड टू राइट लाइक आई लाइक दिस वर्ड वेरी मच हां सो मयम मयूरः अतीव रोचते चतुर्थी आनी चाहिए ना रुचि रोचकी यस मिस बट आई हैव यूज्ड चतुर्थी फॉर मयूर खगाय नो दैट इज ऑब्जेक्ट मयूर इज ऑब्जेक्ट किसको पसंद है आपको पसंद है सो मयम ना मी सो मयम मयूरः इति खग अतीव रोचते ओके मिस थैंक यू वेलकम यस नेक्स्ट वन यस अदिति यस मिस कैन आई से मम प्रिय उत्सव यस प्लीज वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा गणेशः हिन्दूनाम् आराध्य दैवतम् एषः प्रियः देवः प्रतिवर्षं भाद्रपदमासस्य चतुर्थदिने भक्तानां गृहेषु विराजते तस्य आगमनेन वातावरणम् अतीव आनन्ददायकं स्फूर्तिदायकम् उत्साहपूर्णं च भवति केचित् जनाः सार्धैकदिवसपर्यन्तं केचित् 5-7 अथवा 10-दिनपर्यन्तं गणेशमूर्तेः पूजां कुर्वन्ति दुर्वाङ्कुराः मिष्टान्नानि विविधपुष्पाणि फलानि च अर्पयति दशमे दिने जलाशये गणेशमूर्तेः विसर्जनं कुर्वन्ति साश्रुनयनैः पुनरागमनाय आह्वयन्ति गणेशः अपि भक्तानाम् आह्वानं श्रुत्वा प्रतिवर्षम् आगच्छति तान् आनन्दितान् करोति च वेरी नैस् वेरी नैस् ओके सो आपके पास एसेज बहुत अच्छे अच्छे हैं राइट दोस एसेज वेरी नीटली विदाउट एनी स्पेलिंग एरर हां वी आर मूविंग टू द नेक्स्ट पार्ट दैट इज चित्र वर्णन मेरे ये सजेशन है आप निबंध ही लिखिए ना चित्र वर्णन एनीवन वांट्स टू डिस्क्राइब द चित्र देवांश नुपुर कनक हाँ कनक को बताएंगे यस कनक प्लीज
मिस एक्चुअली आई हैव अ डाउट हां पूछिए फिर मिस इन अ मास्टर की द निबंध व्हिच इज गिवन टू अस इज वेरी स्मॉल हां बट यू हैव टू ऐड द पॉइंट्स मतलब ऐड अ श्लोका एंड देन एट द एंड यू हैव टू ऐड सम पोएट्री लाइंस रिलेटेड टू दैट टॉपिक ओके मिस मास्टर की में छोटा लग रहा है बट यू कैन मेक टू पैराग्राफ्स ऑफ दो बाय यूजिंग दोस लाइंस ओके मिस्टर थैंक यू यस चित्र वर्णन करना चाहोगे देवांश चित्र वर्णन आर गिवन इन आवर मास्टर की प्रॉपरली सो प्लीज रिफर दोस वर्णन इफ यू वांट टू राइट चित्र वर्णन इन एग्जाम यार मूंग द ग्रामर ऊपर ही रह गया था सॉरी सो हैंड रेज नीचे करना भूल गया ओके कोई बात नहीं अभी म्यूट कीजिए चलो पंचम विभाग दैट इज भाषा अभ्यास यस कनक यस कनक किम अभवत कनक अरे मैं हाथ नीचे करने के लिए कोई बात नहीं नाम तालिका पढ़ी अभी यस मिस कवि कवि सॉरी कवे कवे है कवे ना कव सॉरी नो नो कवि टेबल ना आता है आपको और कवि का टेबल हाँ मिस हाँ तो द्विवचन आपने रॉन्ग बोला इसके लिए मुझे लगा ऐसे प्लीज ट्राई इट अगेन कवे है कवयो हो कवे नाम षष्टि इस नेक्स्ट वन आल्सो इट इज तृतीय ना और राम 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 रामः रामभ्याम रामभिः तृतीया रॉन्ग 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 रामभ्याम इज लाइक देवाभ्याम रामभिः रामभ्याम इज लाइक देवाभ्याम देन व्हाट विल बी तृतीया एकवचनम रामेण रामेण रामभ्याम रामभिः तृतीया पितृः सॉरी पितृः आपने वापस पितरी ही बोला कोई बात नहीं चलो अदिति नेक्स्ट ओ कोई बात नहीं यस अदिति नेक्स्ट वन सर्वनाम तालिका यस मिस सर्वस्याः सर्वस्योः सर्वस्यां षष्ठी No. सर्वस्याः सर्वयोः सर्वयोः सर्वेषां सर्वासां सर्वासां षष्ठी का के काः डैश युवयोः डैश सप्तमी युवयोः इज युष्मद् आपका आवाज नहीं आ रहा दीदी हेलो त्वयि युवयोः युष्मासु सप्तमी यस त्वयि युवयोः युष्मासु सप्तमी वेरी गुड Yes, Hardi, Hardi, Hardi from Andheri Link Road. Please raise your hand. No, she's not there. Okay, Vaishnavi, boliye. Kriyapada Talika. Lot Lakar. रमथाः रमेथाम रमध्वम मध्यम पुरुष रॉन्ग लोट लगार मध्यम पुरुष स्व इथाम ध्वम
Ramasva, Rametham, and Ramadvam, Madhyam Purush. Amanyat, Amanyat, Amanyetam, and Amanyanto, Madhyam Pratham Purush. And Karomi, Kurvaha, Kurmaha, Uttam Purush. Very good. Next one. Dhatu Sakya Visheshan Talika. Yes, Aditya. Vanda, Vandit, Vanditvan, Vandaniya, Vandaman, Pat, Patit, Patitvan. Pati to hai, wo pati to hai, patit nahi ho. Pati to hai, Patitvan, Vandaniya, Patan. First, Papiba ka first answer. Pita. Very good. Next one. Shravya Shetty from Andheri Chandivali. Shravya Shetty from Chandivali branch. Unmute. Dhanya Shetty from Andheri Chandivali branch. Unmute. Nishant Shetty from Dhaisar East. Unmute. Nishant Shetty, can you hear me? Read the question. Nirdishta Kruti Kuruta. Unmute karke padhiye. Miss Yogya Rupam. Yes. First question. Shakuntalasya Anke Ayam Shlokam. Kramavachak. Yesterday I taught, na? Kramavachak. Hamish. What is the original word for four? Kramavachak word. Chatvara. Original for? Word for Kramavachak 4. Chatush. Chaturtha. Chaturtha. Now frame the same word as for the next word. Same as the next word. Anke. Anke ko ending mein A hai. So same A ending. Chaturtha ko lagaiye. Chaturthe. You're absolutely right now. Shakuntalasya Chaturthe Anke Ayam Shloka. Very good. Akshay from the Dhaisar East. Unmute. Next. Yes, Miss. Ekam Patam Dash Patami Dvivaram. Very nice. Next, Shivam. Third one. Ko Janati Chatvaram Vedan. Chaturaha Vedan. चतुरह वेदन नंबर 4 का पुल्लिंग शब्द है चत्वारह लेकिन उसका द्वितीय फॉर्म यहां पे यूज करना है द्वितीय विभक्ति चतुरह यस वैष्णवी फोर्थ वन डैश दुर्तानाम कथा इयम संख्यावाचक इट विल बी त्रयाणाम वेरी नाइस दुर्तानाम षष्ठी में है सो त्रयाणाम विल बी इन षष्ठी Very good. Next one, forum. Yes, Samas. Yes, Miss. Shukaha cha, sarikaha cha. Bas. Pura line padhna chahiye na, forum.
कोई बात नहीं. नेक्स्ट अक्षय दैसरिस्ट. समाहार द्वंद्व का वर्ड हमेशा म से एंड होता है, सो हमें दोनों वर्ड साथ में लिख के म एंडिंग लगाना है. अक्षय यस अक्षय कैन यू टेल मी द आंसर ऑफ पाणी च पादव च यस इतेषां समाहार. मिस आई डोंट नो. कुछ नहीं, दोनों साथ में वर्ड बिठाओ और म लगाओ. पाणी पादम. बराबर, पाणी पादम. वेरी नाइस. यस शिवम नेक्स्ट वन. नीलकंठ नीलकंठ यस्य स बहुव्रीहि. वेरी गुड. नेक्स्ट वन. पक्षी राज है, पक्षी नाम राजा है. पक्षी नाम राजा. पक्षी नाम राजा. आनंद. यश रेया. नेक्स्ट वन. सानंद. आनंद. नाउ रूल इज अव्यय भाव इज ऑल्सो एंड्स विद म, सेम एज समाहार द्वंद्व. मिस आई हैव वन डाउट. पूछो ना. Miss, the word pakshi is like ananta word, right? It's from na, like its end is like na, like atman. No, it's so like shashin. It's like shashin, pakshin. Miss, but how it will be pakshinam? Pakshinam, shashinam. Okay. I thought it was like atman. No, it's like shashin, pakshin, okay. Shashin. Thank you. Welcome. चलो समान अर्थी विरुद्धार्थी. यस अक्षय रेडी है. चलो अक्षय बोलिए. बाकी सब लोग जो आंसर नहीं दे रहे एटलीस्ट आंसर लिखो. मिस घ वन थ्री वन. समान अर्थक शब्दान विरुद्धार्थक शब्दान लिखत. आत्मघटम. आत्मगतम. आत्मगता मीन्स खुद से. सो ओपनली ओपनली के लिए है प्रकाशम. प्रकाशम. ओके बस. नेक्स्ट. यस नुपुर. नभसह आकाशह. हाँ लेकिन नभसह इज नभस शब्दस्य द्वितीय पंचमी षष्ठी एकवचन असते. षष्ठी एकवचन मात्र षष्ठी एकवचन. सो आकाशस्य. आकाशस्य अगर नव दिया होता तो आकाशम. नभसः इज षष्ठी. सो आकाशस्य. नेक्स्ट वन. कैन यू ट्राई द नेक्स्ट वन. यस मिस. ददाति यच्छति गृह्णाति. गिरिजा. गिरिजा मिस आई डोंट नो फॉर गिरिजा. गिरिजा. गिरिजा कहाँ पे आया है, कौन से लेसन में? ये लेसन नहीं तो पोएम में ही वर्ड आया है. गिरिजा समुद्र तयोहो संभाषण पातुवः. वेरी नाइस वेरी नाइस. सो देयर गिरिजा वर्ड इज यूज्ड फॉर हुम. गिरिजा सर लक्ष्मी. नो मिस पार्वती. हाँ सर पार्वती इज़ द सिनोनिम फॉर गिरिजा. पार्वती अंबिका आदि शक्ति ऑल पार्वतीज़ नेम. नेक्स्ट लास्ट वन. प्रीतः. प्रीतः. प्रीतः इज़ प्लीज्ड. नो मिस आई एम नॉट गेटिंग प्रीतः. प्रीतः इज़ हैप्पी. सो व्हाट इज़ द वर्ड फॉर अनहैप्पी? दुखी. दुखितः. दुखितः. वेरी गुड. प्रीतः दुखितः किन्न निराशः. नेक्स्ट वन. यस वैष्णवी. सूचनानुसारं कृतिः कुरुत तेन पत्रं न लिखितं वाच्य परिवर्तनं कुरुत सह पत्रं न लिखितवान्. सह पत्रं न लिखितवान्. वेरी नाइस.
तेन इज इन तृतीया सो दैट्स व्हाट इज कर्मवाच्यम वी हैव टू चेंज इट इनटू कर्तृवाच्यम सो तेन विल बिकम प्रथमा सह पत्रम इज न्यूटर सो इट विल रिमेन एज इट इज न लिखितम लिखितम इज धातु साधित विशेषण सो व्हाइल मेकिंग इट कर्तृवाच्यम वी हैव टू ऐड वन सो इट विल बिकम लिखितवान वेरी नाइस यस श्रेया सावन नेक्स्ट वन हेलो यस यस Miss, in this question, in bracket, we have to write aham, right? Because the last is me, ending. Like, so it will be aham grunhami gachhami cha. Very good. Aham grunhami gachhami cha. Very nice. Yeah. Thank you. Yes, Shivam, next one. Shivam, next one. Tvam sahayam karoshi. करोशी. Very good. त्वं सहायं करोषि. Very nice. भवान स्थाने त्वं योजयता. So when we use त्वं in place of भवान, we have to change the verb ending. So whenever we have ती changes to सी. So that's why करोति will become करोषि. Next one. बहुवचनम. Yes, ma Nupur. Yes, Nupur. अरे सॉरी मिस यस अहम अवश्यम यामि बहुवचनम वयम अवश्यम यामः पूछ रहे हो कि बता रहे हो मिस आई एम कंफ्यूज्ड व्हाई यार Why you are confused? बराबर बोला आपने. बराबर सही आंसर था आपने. मी वहमः स्यामः. Yes, miss. Thank you. क्यों confused थे? कहाँ पे doubt था? कहाँ पे doubt था नुपुर? Doubt कहाँ पे था नुपुर? Miss, actually, me वह मह, I was like कि हाँ, उसमें का ही me है ना वो, and then you told I got that उसमें का ही me है. हाँ, yes, yes, very. Endings learn करने चाहिए हमें सब सारे लगा के, तो कोई problem नहीं होगा इसमें. Yes, miss, actually, I see the endings and forget the name of that table. Oh, very nice, but you try it best. Very nice. Yes, Shreya, next. Yes, miss. अत्रैव रथः तिष्ठ. हाँ अभी हाँ अच्छा हुआ यहाँ पे सवाल आया है अत्रैव रथम स्थापय निजंतम निष्कासयत यहाँ पे सामने वाले को बताया है ना यहाँ पे दुष्यंत राजा जो है वो चैरियट से बोल रहा है कि तुम यहाँ पे रथ स्थापन करो यू प्लेस दिस चैरियट हियर इटसेल्फ बराबर सो यहाँ पे सब्जेक्ट जो है त्वम है जो दिखाई नहीं दे रहा है जब हम निजंत निष्कासित करेंगे तो वो त्वम निकल जाएगा हाँ रथम जो है वो रथह बन जाएगा बिकॉज रथम इज पुल्लिंग शब्द सो इट विल बिकम रथह एंड स्थापय जो वर्ड है जिसमें मूल शब्द स्थातिष्ट है वो हमें प्रथम पुरुष में यूज करना पड़ेगा नॉट इन मध्यम पुरुष तिष्ठतु वेरी गुड यहाँ पे तिष्ठतु यूज करना पड़ेगा वेरी नाइस सो कल हमने रॉन्ग डिस्कशन किया था ना इसमें yes, तो मैंने बाद में थोड़ा सोचा कि अरे नहीं यहाँ पे तो हम तो अभी मैं आज वो ये सेंटेंस याद करके बताई बताने वाली थी तो अच्छा हो गया यही पे अब आ गए miss I have one more doubt हाँ पूछे ना please miss in nibandha if the whole nibandha is entirely correct then they give 5 on 5 or 4.5 Because in semi prelim 2 like there was no mistake in my nibandha so I was given 4.5 कोई बात नहीं देखो यहाँ पे आपको पूरा मार्क्स नहीं देंगे एमटी में लेकिन यहाँ पे बोर्ड में अगर आपके निबंध में कोई भी मिस्टेक नहीं है और वो अगर सामने वाले पेपर करेक्टर को मॉडरेटर को अच्छा लगा ना तो आपको पूरा मार्क्स देंगे ओके थैंक यू वेलकम ऑल द बेस्ट यस नेक्स्ट वन लास्ट पार्ट ऑफ आवर पेपर दैट इज अपठितम
I don't want same students now. Yes, Priyanka, doubt. Miss, in Nibandha, if you will not write shlok, then is it okay or is it compulsory to write? It's rule. It's compulsory to write. अगर आपने नहीं लिखा तो निबंध में दो तीन मार्क्स चलेंगे, आपको चलेंगे दो तीन मार्क्स, पांच में से दो मिला चलेगा नहीं, तो वैसे ही श्लोक का चाहिए. ओके मिस, थैंक यू मिस. वी वांट टू ट्राई दिस क्वेश्चन, पूर्ण वाक्य ने उत्तर दो. हंस कस्य समीपे, नो पहले ही अनम्यूट किया, चलो. यस फोरम. Ma'am, I had doubt. Boli. Ma'am, here samanarthi, virudharthi, few words were from outside. No, only from exercise. But ma'am, if we don't know the answer, then from where can we get answer? We have given all samanarthi, virudharthi in our master key. Please go through. Go through master key. Okay, ma'am. And for grammar topic also, here one or two sentences were यहाँ पे थोड़ा difficult level पे है, वैसे नहीं होता है normally board में. जो आप अगर आपने last year ये paper देखे ना दो साल के भी, तो भी you can notice that all question answers from exercise only. Okay ma'am, can you please send it? Yes, yes. Okay ma'am, thank you. Please take this from your admin. Okay ma'am. Yes, Shivam. हंसः कस्य समीपे गतः केन कारणेन च. हंसः सिद्धार्थस्य समीपे गतः केन कारणेन, क्या है रक्षणार्थम. रक्षणार्थम च. मह्यम अहम भूमौ भूमि. वेरी गुड. Next one. Yes, Dev Pranav. I had a doubt. Puchi. Miss, aap paper send kar sakte ho. Ye doubt hai aapka? Send kar sakte ho. Main aapki branch head ko dungi, aap wahan se. Next one. Yes, Nupur. Nupur, aapki awaaz nahi aa rahi hai. Miss? Abhi aa rahi hai. Am I audible? Yes, yes. Miss, will you please tell me which question? Third one. Vakyam punar likhitva satyam va satyam वा इति लिखत देव दत्तः शरणे शरेण हंसम हतवान. यस, मे आई सी द पैसेज? यस प्लीज. देव दत्त ने हंस को शर से मतलब बाण से मारा. असत हंसस्य शरीरात बाणम सत्यम सत्यम सत्यम. हाँ, थोड़ा आराम से पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये सत्य में. The rule for this question is you have to write this given sentence first and then dash करके सत्यम क्या असत्यम. And while writing that word सत्यम और असत्यम you have to write महलंत. Is that clear? Yes, miss. Good. Yes, Shreya, next one. Miss, I have a doubt. Puchi. Miss, in Madhyam Bhashaya, like the fourth question, the exact translation is required or no? Like... No, no, only understanding level. Okay, miss. Padhi abhi ye sentence aap. Okay, miss. Tam drushtva siddharthah karuna purnah sajjat.
having seen him in a pitiable condition. Wait. Siddharth became compassionate. Yes, miss. Mm-hmm. Having seen him, Siddharth became compassionate. Very good. Thank you. Next one. Lebantavyam Chitva Rikata. Now, paragraph mein se Lebantavya Chitva easy hai. Yes, Forum. Yes, ma'am. I have to search a 1 minute. Yes, please. लेबंत चाहिए विहाराय इज इन चतुर्थी इट्स नॉट लेबंत अच्छा इट इज इन थर्ड लाइन मिला नहीं हंसस्य बा शरीरात बाणम अच्छा तो कौन सा वर्ड है निष्कास्य अच्छा स्य है ना मुझे षष्ठी लगा नहीं निष्कास्य में निष प्लस कास धातु को यह लगा है तो दैट इज 11 हां और हम ट्राई द नेक्स्ट वन कारक परिचय मय फोर्थ है ना बायट नहीं किया है कारक किया है ना वो कंफ्यूजन होता है संप्रदानम वेरी गुड मय्यम चतुर्थी विभक्ति संप्रदानम वेरी नाइस यस प्रियंका मिस आई थिंक दैट सेकंड वन प्रातिपदिकम हाँ यू डू यू हैव डाउट इन दैट प्रातिपदिकम यस मिस कुछ नहीं है जो वर्ड दिया है वो देखो मय्यम इज सर्वनाम So, ये सर्वनाम पूछा गया है तो कौन से टेबल से आते हैं वो टेबल का नाम लिखने सो मयम इज फ्रॉम अस्मत सो वहां पे लिखना है अस्मत और भूमा भूमा में मूल शब्द कौन सा है भूमि प्रातिपदिकम मीन्स मूल शब्द इज दैट क्लियर प्रियंका मिस मतलब बेसिक वर्ड जो है वो लिखने का मूल शब्द हाँ मूल शब्द क्या है वो लिखना है तो मिस इसका क्या आएगा फर्स्ट वाले को मयम कौन से टेबल से है मयम में मूल शब्द नहीं लिखना है मयम इज सर्वनाम इफ द वर्ड इज सर्वनाम देन वी हैव टू राइट द टेबल नेम ओके लाइक अगर सह और ऐसा सब तो सह है तो तद लिखना पड़ेगा तद है ना उसका नाम अच्छा मेन वर्ड लिखना है मयम ये मेन मयम का मेन वर्ड है अस्मत ओके प्रियंका यस यस मतलब दो है देखो एक आपको सर्वनाम पूछेंगे एक नाउन पूछेंगे नाउन के लिए मूल शब्द लिखना है जैसे भूमाओं में भूमि है लेकिन मय्यम में सर्वनाम में टेबल का नाम लिखना है सो मय्यम का टेबल का नाम है अस्मत मिस सर्वनाम में आप थोड़ा एग्जांपल दोगे मतलब ये देखो ना यहाँ पे तस्य आया तो तद यस्य आया तो यद ओके थैंक यू मिस वेलकम यस अक्षय Yes, miss. Please, next one. सभा मध्य कह न शोभते सभा मध्य हंस सभा मध्य हंस मध्य न शोभते न शोभते सभा मध्य हंस मध्य बको यथा लेकिन कौन यह बालह न पठती यह बालह न पठति सह सभा मध्ये न शोभते ओके मिस कः पिता बालस्य वैरी कः पिता बालस्य वैरी कौन से पिता बच्चे के दुश्मन होते हैं जो अपने शत्रु माता शत्रु पिता बालस्य वैरी ना देखो यहाँ पे पूछा है कौन से पिताजी बच्चे के दुश्मन होते ये न बाल न पाठित जिसने बच्चे को पढ़ा लिखाया नहीं है ये न बाल न पाठित सह पिता बालस्य वैरी यहाँ पे पूर्ण वाक्य में थोड़ा अंडरस्टैंडिंग लेवल हाई रखना है हमें और
श्लोक को पढ़ के समझना है फिर आंसर लिखना है. ओके मिस. गुड गुड ट्राई. यश रेया लास्ट वन. समानार्थक संकटे. समानार्थक शब्द विपत्ति ही. विपत्ति ही. आपत्ते. ओके मिस. विघ्ने. लास्ट लास्ट. हाँ बोलो ना मिस. मिस व्हाट विल बी द सप्तमी फॉर्म ऑफ विपत्ति. लाइक आई सेड विपत्ति संकटे इज सप्तमी. विपत्त्याम. ओके मिस. इट इज लाइक मति. यस. ओके थैंक यू मिस. वेलकम. यस अशिता. वेल अशिता. यस अशिता प्लीज अनम्यूट. मैम मेरे को सिर्फ इतना ही बोलना था कि कैन यू प्लीज स्टॉप द चैटिंग्स ओवर देयर इन चैट बॉक्स. ये सब नॉनसेंस बात कर रहे हैं और डिस्टर्ब हो रहा है. एंड दो दो अखिलेश करके है और वो दिमाग पूरा खराब कर रहे हैं. कैन यू प्लीज चेक द चैट बॉक्स. मैसेजेस आर पॉपिंग अप एंड पूरा स्क्रीन पे डिस्टर्बिंग हो रहा है. पढ़ाई भी नहीं ठीक से कर पा रहे. सो सॉरी आई डिडंट नोटिस. यस अखिलेश. यस अखिलेश. मिस कोई तो मेरा फेक नाम लेके आया है. वो मैसेज डाल रहा है कुछ भी. हाँ ओके. आप ये आंसर बताइए. लास्ट क्वेश्चन है देन वी विल स्टॉप दिस मीटिंग. कौन सा वाला. एक सेकंड. कौन सा वाला. या दिस जाल में का चित्र. एक सेकंड. सामने श्लोक दिया है. श्लोक में से आंसर ढूंढना है. बांधवः अस्माभिः सह तिष्ठति. अभी ऊपर देखो दो ऑप्शन आपको दिए. वेरी गुड. व्यसने. वेरी गुड. दुर्भिक्षे. वेरी गुड. श्मशाने. श्मशाने. वेरी नाइस. हाँ तो इस तरीके से स्मार्टली आंसर अखिलेश ने जो स्मार्टली आंसर ढूंढे. वैसे आप सबको भी जाल रेखा चित्र जो है पद्यांश का अच्छी तरह सॉल्व करना है. जाल रेखा चित्र के लिए सेम रूल है. सेम ड्रॉ करना है. हाँ सेम जैसे जिस शेप में जाल रेखा चित्र दिया जाएगा वैसे ही पेन से ड्रॉ करना है. पेन से ही आंसर लिखना है. पेन से ही अंडरलाइन करना है. दिस इज द रूल. सो यहाँ तक हमने ये पूरा पेपर डिस्कस किया है. यस रिद्धि डू यू हैव एनी डाउट. Ma'am, I have a doubt. Do we have to write conclusion in third paragraph or for a poem translation? No, no. Saral artha mein nahi likhna hai. Okay. Thank you. Welcome. So here we have completed our second session of revision lecture. So students, all the best for your exam. Shubhaste Pantanah Santu. Shubham Bhavatu.